हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वारे ब्लॉग्स। दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही शानदार, ज़बरदस्त और बहुत ही आसान तरीके से बजाज विक्रांत की साकअप को बनाना सिखाऊंगा। और आइए उस गाड़ी को मैं आपको दे रहा था दोस्तों। वो गाड़ी जिसकी साकअप ख़राब है, देख सकते हैं आप। साकअप खोल दिए हैं इसका, ये देखिए, ये वो गाड़ी देख सकते हैं दोस्तों। ये है बजाज विक्रांत का साकअप। इसका जो पंप है ये पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, देख सकते हैं। ये हिल रहा है, ये देखिए, पूरी तरह से ख़राब है। तो आज इसको हम लोग आपको बनाना सिखाएंगे कि किस तरह से बनाया जाता है। और इसका ये जो राड है, ज़रूरत पड़े तो राड भी चेंज करेंगे इसका। तो फिर चलिए चलते हैं फिर अपना काम करने के लिए। साकअप वाकअप खोलते हैं, बनाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, ये जो है इतना हम लोग इसका काटेंगे। छेनी से भी काट सकते थे, लेकिन ये क्या है, बहुत मोटा है, उसके नाम से हम इसको कटर से काटेंगे। और कटर से काटने पर ये राड को नुकसान नहीं होता। तो फिर आइए चलते हैं, काटते हैं इसको। ये रहा कटर। देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग इसको जैसे काट लिए एक पूरा बाइक से। अब इसको निकालने के लिए हम फिर से वहीं पर जाएंगे, इससे साकअप को खोला जाता है। चलिए चलते हैं खोलने के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो राड है, ये राड तरफ से राड है, इससे राड ये देखिए पेंसिल, ये रहा इसका गाइड, और ये रहा इसका कटोरी, ये रहा छोटा एलसी। इसमें क्या है, ज़्यादा मजबूती होता है इसके। ये वाला जो वाशर है ना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये इसको जाने पर बहुत
देख सकते हैं दोस्तों पूरी तरह से मिट्टी भरी हुई है। I was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken. Felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. हो गया साकअप ओके।